सो भाई लोग मार्केट में आप लोगों को तरह तरह के रंग बिरंगी गिरगिट की तरह बदर तरह के रंग सो गाइस आप लोगों को फ्री फायर की कम्युनिटी में तरह तरह के कंटेंट क्रिएटर्स मिलते रहेंगे जो कि फनी वीडियोस बनाते हैं, कुछ रोस्टिंग बनाते हैं। बस उनको साइड पे करते हुए मैं आप लोगों को बताता चलूं कि मार्केट में कुछ ऐसे क्रिएटर्स आ चुके हैं जो कि कुछ यूनिक तरह का कंटेंट बना के लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं, जिसकी वीडियो आप लोग बैकग्राउंड पे देख भी रहे हैं। सो इनकी जो वीडियोस को सबसे ज्यादा यूनिक बनाता है वो है इनकी साउंड इफेक्ट, जो कि न्यू आए हैं, वो भी फ्रेश। तो आज मैं आप लोगों को उसी साउंड इफेक्ट्स की गूगल ड्राइव का लिंक देने वाला हूँ, जिससे आप अपनी वीडियोस को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो, जिससे आप लोग की चैनल की भी ग्रोथ होगी और आप लोगों का कंटेंट भी यूनिक लगेगा बाकी इन ही यूट्यूबर्स की तरह। तो आप लोग को करना यह है कि डिस्क्रिप्शन से मेरा जो लिंक मैंने दिया होगा आप लोगों ने वहां से डाउनलोड कर लेना है। मैं नहीं मानता। और आप लोगों ने मेरा एक छोटा सा काम करना है कि वीडियो को एक लाइक कर देना है। तो गाइस चैनल को भी आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि कैंशन H4X चैनल में मैं आप लोग को ऐसे ऐसे कंटेंट डे बाई डे देता रहूंगा जो आप लोगों ने किसी भी चैनल पे नहीं देखा होगा। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, बाय बाय गाइस।